अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ तमाम फार्मर्स खैरियत से होंगे। ये माशाल्लाह से बोवंस ब्राउन का 3 माह का बर्ड हमारे पास अवेलेबल है। बोवंस ब्राउन एक अमेरिकन ब्रीड है जो कि ब्राउन अंडे में दुनिया की सबसे ज़्यादा अंडे देने वाली नस्ल है। 96% 96% तक अंडा देने की सलाहियत रखती है। 2 से ढाई साल तक फार्मर लगातार इससे अंडा हासिल कर सकता है और 60 से 65 ग्राम का जंबो साइज़ अंडा देती है ये। 3 माह का मुकम्मल वैक्सीनेटेड बर्ड जो कि मज़ीद डेढ़ एक माह में यानी कि दिसंबर के मिड में या एंड तक जो है ये अंडा भी स्टार्ट कर देगा। हमारे फार्म की लोकेशन टेक्सला नियर ब्राह्मा इंटरचेंज है। इसके अलावा कार्गो सर्विस ऑल ओवर पाकिस्तान अवेलेबल है। मज़ीद मालूमात के लिए स्क्रीन पे व्हाट्सएप नंबर है, रब्ता करके मालूमात भी हासिल कर सकते हैं और अपना ऑर्डर भी बुक करवा सकते हैं। बहुत शुक्रिया।